तो दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे इस चैनल में जिसका नाम है एंड्रॉयड आई टेक। वैसे मेरा चैनल नहीं है, मैंने एक पेड कोलैबोरेशन की है इस चैनल के साथ में, इस सेकंड वीडियो पे। हाँ, तो ये एक गेम पैड है। ये कोई ज़्यादा प्रीमियम गेम पैड नहीं है, ये ऐसे ही सिर्फ 385 या 400 का है। ये मैंने मेरे लोकल स्टोर से लिया था, तो ये मेरे को 400 तक पड़ा था। और अगर आप अमेज़न से लेते हैं तो 385 कुछ का पड़ जाएगा। तो ये गेम पैड कुछ ऐसा है, हर साइड से कोने कोने। आप चाहे तो ये पीछे की रीड कर सकते हैं इन्फॉर्मेशन। कर ली? ओके। ये जो चीज़ है ये मैं चलो दिखाता हूँ। ओके, तो ये एक बेसिकली फोकस गेम पैड है। यहाँ पे 3 4 1 2 का लेआउट मिलेगा, तो इससे आप चिंता मत करिए, ये आसानी से सॉल्व हो जाएंगे। जैसे PS4 में ज़ीरो, ट्रायंगल, एक्स, स्क्वायर का लेआउट मिलता है और ABX का मिलता है एक्सबॉक्स में, तो उनकी चिंता मत करिए, वो सॉल्व हो जाएंगे। मैं बताऊंगा इस वीडियो में कैसे करना है सॉल्व। तो ये हमने खोला। मेरे को बचपन से डब्बे खोलने का बहुत शौक है, इसलिए मैंने पहले से खोल रखा था। पर ये ज़्यादा दिन नहीं हुई, मैंने आज ही खरीदा। हाँ, तो ये कुछ ऐसे है फालतू साइड में। और ये आ गया हमारा गेम पैड। ये मैंने बताया ना, मैंने खोल रखा है। और इसके अलावा आपको इस पूरे में डब्बे में कुछ नहीं मिलेगा। हाँ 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 हाँ, इससे क्या भाई निकलना। बैकग्राउंड नॉइस अगर आ रही हो तो इग्नोर करना। आपको ये CD ज़रूर मिलेगी इसके अंदर, ये CD। ठीक है, इसके अलावा आपको और कुछ नहीं मिलेगा। खाली डिब्बा, इससे आप कुछ भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी। ये हमारा गेम पैड है, ठीक है। तो ये जो हमारा गेम पैड है, इसकी क्वालिटी अच्छी है, पीछे का भी पढ़ सकते हैं। एक स्टिकर ऊपर भी लगा हुआ है इसके, मैं एक मिनट दिखाता हूँ। ढंग से नहीं आ रहा है, पर ये फालतू है, है ना। और ये देखिए, इसकी स्टिकर आराम से मूव करती है, ये वाली भी। मैंने तो आपको पता है एक फेसबुक पे पोस्ट देखी थी, ये जो टेक्सचर है ये कुत्ते की नाक से बनाया जाता है। तो ये वैसा नहीं है, समझना मत, ये प्लास्टिक के ऊपर माउंट किए हुए हैं टेक्सचर से। फैन से काम करते हैं सारे बटन्स। क्वांटम का QHMPL ग्रुप का है, 1 2 3 4। ये है आपका, देखो मैं आपको साइज दिखाता हूँ। एक्सबॉक्स लेआउट में ये आपकी लेफ्ट स्टिक, आपकी राइट स्टिक, ये स्टार्ट, ये बैक, या फिर सेलेक्ट बोल लीजिए, ये एनालॉग। इससे आपका कंट्रोलर चालू होगा, याद रखना। यहाँ पे लाइट जलेगी, रेड लाइट में दिखा दूंगा, ठीक है। उसके बाद में ये आपका 1 2, ये मतलब ये राइट बम्पर, ये सॉरी लेफ्ट बम्पर, और ये लेफ्ट ट्रिगर, और ये राइट बम्पर, ये राइट ट्रिगर। ये आपका Y, ये B, ये A, ये X, या फिर PS4 में X, सर्कल, ट्रायंगल, और यहाँ पे क्या आता है, स्क्वायर। ओके, ये फुल्ली रोटेशनल है, ठीक है। तो मेरे पास एक और है कंट्रोलर, मैं आपको दिखाता हूँ। ये वो कंट्रोलर है, ये भी मेरा ही है। इसमें ये लाइट्स है, ये वायरलेस है। इसकी मैं अनबॉक्सिंग करना भूल गया था। इसमें एग्जैक्टली सेम Xbox 360 जैसे ही है। मेरे को करीब करीब 2500 का पड़ा था। रेड गियर, वेल ये ज़्यादा अच्छा है प्राइस रेंज के हिसाब से इससे तो, लेकिन मैं तो यही वाला कंट्रोलर यूज़ लेता हूँ। जैसे मेरे कोई फ्रेंड आते हैं, दोस्त आते हैं, वो खेलते हैं, तो उस समय के लिए मैंने ये कंट्रोलर लिया है। मेरे को इसकी कोई ज़रूरत नहीं है वैसे, ये वाला बेस्ट चलता है मेरे लिए, पर ये मैंने लिया है फिर भी, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं कीज इल्यूमिनेट होती हैं, और साथ में ये BXY का लेआउट है इसमें, ठीक है। ये खुद ऑटो बंद हो जाता है, या फिर बैक और B बटन को
ये वाला बटन ये वाले बटन को एक साथ दबा के रखना पड़ता है 5 सेकंड तक। हो गया बंद। ठीक है, तो अब ये मेरा कंट्रोलर है। अब 1 सेकंड रुकना, मैं आपको वीडियो कट करके दिखाता हूँ कैसे लाइट जलती है इसमें। तो ठीक है guys, हम वापस आ चुके हैं। तो ये जो बैकग्राउंड नॉइज़ आ रही है इसको प्लीज़ प्लीज़ इग्नोर करना है, ये मेरी मोटर की आवाज़ है, जो पानी की मोटर होती है। ठीक है, तो ये मेरा कुछ पीसी है यहाँ पे। ओके, ये मेरा दूसरा गेम पैड, ये मेरा माइक एक्सटेंशन कॉर्ड है, ये मेरे हेडफोन्स हैं बीट्स के पकड़ रहे। ये मेरा फालतू का माउस है। हाँ, पर ये मेरा, इस बार आपको हंसी आएगी, ये मेरा लेनोवो का टैब है, रियल टैब है, कोई डमी वमी नहीं है, रियल टैब है। पर इसको मैंने माउस पैड बना रखा है, ये मेरे माउस पैड की तरह काम होता है। ओके, तो ये है, इसे मैंने कनेक्ट कर दिया है अपने पीसी से। ये इंटेक्स का पीसी नहीं है, ये मेरा बिल्ड करा हुआ पीसी है। ओके, मैंने कनेक्ट कर दिया है। और अब जैसे कनेक्ट होने पे साउंड आती है, आई आपको साउंड आई गई होगी, वरना वो कनेक्शन की साउंड आती है। बाद हम ये बटन दबाएंगे, ये चालू। ठीक है, अभी अगर आप ऐसे करते हैं, अगर आप बिना कुछ भी करे ऐसे गेम चालू कर लेंगे, तो मैं आपको दिखा दूँ क्या होगा। जैसे मैंने पीस में 2K17 चालू किया है, अभी हम लोग ये देखिए चालू हुआ गेम, हो रहा है, मतलब अभी हुआ नहीं है। या प्लीज़ प्लीज़ बैकग्राउंड में इसको इग्नोर करना। ये मेरे जो पानी की मोटर होती है उसकी आवाज़ है, और इसी समय पानी आता है, और मेरे को टाइम भी इसी समय मिला है वीडियो बनाने का, सिर्फ बाकी मेरे को टाइम नहीं है, प्लीज़ सॉरी। और हाँ, एक और बात, चलो अब गया, बस ब्रॉक लेसनर का पेट दिखाना था तुमको, बस कितना बेकार है। मेरा फ्लैश है, ठीक है। अब ये तो हमने कर दिया। जैसे हम ये दबा रहे हैं, ये तो अभी तो हो जाएगा। देखा, अब देखो पहला बटन हो गया, पर जैसे यहाँ पर ए होता है, जैसे ये है, यहाँ पर ये ए है, इस जगह पे अगर हम ये दबाएंगे, देखो कुछ नहीं हो रहा, दिख गया। पर अगर यहाँ पे 2 लिखा हुआ है तो हम 2 दबाएंगे तो चलेगा। देखो, ठीक है, लेकिन इससे नहीं हो रहा है, इससे हो रहा है। तो अब ये प्रॉब्लम करते हैं एक तरीके से। अगर कोई फ्रेश कंट्रोलर यूज़ कर रहा है तो ये उनको कोई दिक्कत तो नहीं होगी, लेकिन GTA 5 जैसे गेम्स के चलेंगे नहीं ये कंट्रोलर ऐसे ही बिना कैलिब्रेट करे। ओके, तो मैं अभी एग्जिट करूँगा गेम को। एग्जिट हो गया, ठीक है। तो ना मेरे को आदत नहीं है, जैसे ये वाला कंट्रोलर है, इसे एक सेकंड के साइड में रखते हैं, ये वाला कंट्रोलर है। तो इस कंट्रोलर में क्या है, तो डायरेक्ट इनपुट पे चलता है। तो ये मैंने ये ऑन किया, और ये इसका ये जो है, तो बस मैंने प्लग इन कर दिया और इसकी ये लाइट सेबल हो गई। ये डायरेक्टली ऐसे ही चल जाएगा। बताएं यार, कोई छोटा सा गेम नहीं है ना मेरे पास जो यूँ चल जाएगा चालू करते हैं। पर मैं बता रहा हूँ, डायरेक्ट इनपुट है और ये एक्स इनपुट है। इसमें प्रॉब्लम आती है, ये इसकी तरह है, इस वाले की तरह, लेकिन ये जो है एक्स इनपुट से डायरेक्ट इनपुट पे स्विच किया तो डायरेक्टली चल जाता है, प्लग एंड प्ले, नो ड्राइवर्स, कुछ नहीं। इसमें ड्राइवर्स आएंगे वो आपको इंस्टॉल करने पड़ेंगे। ठीक है, तो यार चलो मैं एक बार के लिए दिखाई देता हूँ लोगों को। वापस से 2K17 चालू किया मैंने। ये बता रहा था मैं, ये जो पेट है ना, ये देखो पेट कितना भद्दा लगता है इसका। तो ये लगता है ये बहुत तगड़ा वेट है। कितना भद्दा वेट लगता है यार, ये यहाँ से निकल रहा है, ये चर्बी भरी पड़ी है इसके पेट में पूरे। ब्रॉक लेसनर,
अब देखना तुम। अब देखो क्या दिखा है इसमें, ए। ठीक है, ये ऐसे ही काम करता है। तो गाइस मैंने पॉज किया था वीडियो, वापस से एक बार रिस्टार्ट करते हैं मैच। अब देखना, जैसे ये तो आराम से चल रहा है। एक हाथ से खेलना मुश्किल होता है इस गेम को। ठीक है, बंद करने के लिए 2 बार दबा दिया, बस खत्म हो। इसे मैं बंद कर दूं, ये हो गया बंद। तो अब मैं बताता हूँ ये कंट्रोल साइड। तो अब मैं स्विच करूँगा डायरेक्टली इसके स्क्रीन पे और आपको बताऊँगा कि कैसे इसके साथ भी अपन वैसे कर सकते हैं। तो बस 2 3 1 गो। तो गाइस जैसा कि मैं आपको बता रहा था, मैंने अब स्विच कर लिया है। तो अब आपको सबसे पहले क्या करना है, ये जो स्टीम एप्लीकेशन है इसको आपको डाउनलोड करना है। कई लोग होते हैं जो बताते हैं कि ये जो मैं दिखा रहा हूँ ये, हाँ, इन चीज़ों से होते हैं, पर ये ज़्यादा काम नहीं करते हैं। ये कई गेम्स में सपोर्ट नहीं करते हैं, X360CE या फिर X360CE64, ये कई सारे गेमों में काम नहीं करते हैं। तो इसी के लिए मैं अब आपको दिखाने जा रहा हूँ कि कैसे आप स्टीम से कर सकते हैं। तो आपको अब क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपको इन सारी चीज़ों में पढ़ना ही नहीं है। और दूसरी बात कि मैं एक वॉइस ओवर दे रहा हूँ, इस वजह से अगर वीडियो और इसमें थोड़ा सा डीले वीले मिले तो थोड़ा सा वो करना, इग्नोर करना। और ये फालतू का पॉपअप आया था मेरे पास। और अब आपको क्या करना होगा, ये जो स्टीम है, स्टीम को आपको डाउनलोड करना होगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। इसको ओपन करिए, ये अपडेट होता है। अभी मैं ऑनलाइन नहीं हूँ तो ऑफलाइन में मेरे को चलाना पड़ेगा। अभी चलेगा। तो आपको पहले सेटअप करना पड़ेगा, ईमेल डालनी पड़ेगी, अकाउंट बनाना पड़ेगा वगैरह वगैरह। मेरा सब कुछ बना पड़ा और गेम्स भी एडेड है मेरे। तो ये सारे गेम्स हैं मेरे, आप देख सकते हैं। और आपको कुछ ऐसा मिलेगा, लेकिन आपको बिग पिक्चर मोड पे जाना है। अभी मैं 1-2 सेकंड रुकना, मैं अभी आपको जाके बताऊंगा बिग पिक्चर मोड पे कैसे जाते हैं। बस ये जो आइकन दिख रहा है आपको, ये कंट्रोलर का, इस पे क्लिक करना है। ये अभी अपन बिग पिक्चर मोड पे है, ऐसे एंटर होता है। ये कंट्रोलर पूरा एक स्टेशन बना देता है। ये लाइब्रेरी है जिसमें आपको गेम्स मिलते हैं, लेकिन आपको पहले सेटिंग्स में जाना है, कंट्रोलर सेटिंग में जाना है। अभी ये डिटेक्ट नहीं कर रहा है क्योंकि मेरा पिछला वाला कंट्रोलर कनेक्टेड था। ओके, तो 1 सेकंड रुकना, मैं इसकी वॉल्यूम कम कर लेता हूँ, ताकि कम सुनाई दे मेरे को, क्योंकि मेरे कान फट रहे हैं। ठीक है, मैं बैक आ गया, मैं आने वाला हूँ। ये काम नहीं करता ऐसे। अब क्या करना है मेरे को, मैं ये एग्जिट कर देता हूँ। अब मैं वापस से स्टीम चलाऊंगा, वो कंट्रोलर हटा के ये वाला लगाऊंगा मैं। ठीक है, ये चालू हो रहा है। तो वापस चालू हो गया। वापस से बिग पिक्चर मोड पे जाना है। अब ये लाइब्रेरी है, अब यहाँ पे सेटिंग में जाना है। अब देखने दिख जाएगा कंट्रोलर मेरा, सेटिंग। मेरे हाथों को इग्नोर करना है, उसमें मेरे को पता नहीं मैं क्या बोल रहा था। एक मिनट, अभी मैं इसे निकाल के वापस से एक बार डाल के देखता हूँ। करेक्ट हुआ और अब हो गया, आइडेंटिफाई हो गया।
ठीक है, तो अब मैं ये तो मिल गया। अब हम बैक जाएंगे, ये वैसे कुछ आइडेंटिफाई करेंगे पहले। आइडेंटिफाई पूरा अच्छे से हो गया, उसके बाद प्रेफरेंसेस अपन को खोलने की ज़रूरत नहीं है मेरे ख्याल से, लेकिन फिर भी एक बार के लिए खोल के देखते हैं। कैंसिल, अब लेआउट, हाँ लेआउट। अब ये जो बटन हाईलाइटेड है, चलो अभी बताता हूँ मैं वापस से खोल के। हाँ, तो अब हम इसे खोल के लेआउट में जाएंगे। तो लेआउट लेआउट देखो, मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको यही सेम स्टेप्स करने पड़ेंगे। 360 CE के बीच मत जाओ, ये करो। ये लेआउट में आ गए। अब ये बटन 1 2 ये मेरे ऑलरेडी हैं, अब ये रिसेट हो गए। ऐसा कुछ मिलेगा आपको। आपको प्राइमरी एक्शन बटन, ये जो हाईलाइटेड है, इन बटन को दबाना अपने कंट्रोलर पे। ये भी होगा नहीं मेरे ख्याल से, क्योंकि मैं कुछ गलत कर रहा हूँ यहाँ पे। हाँ, हो नहीं रहा है ये। मेरे को याद है, हुआ नहीं था। वॉइस ओवर दे रहा हूँ मैं, वैसे नहीं दे रहा हूँ, मतलब रिकॉर्ड नहीं कर रहा हूँ। वो रिकॉर्ड हुआ नहीं था ढंग से, तो ये मैं वॉइस ओवर दे रहा हूँ अपना। ठीक है, ये कुछ ऐसा होगा। मैं पीछे जाऊँगा तो मेरा वापस हो जाएगा, और आपका कुछ वैसे ही आएगा। मैं बता रहा हूँ, ये मेरा तो सेव्ड है पहले से, पर आपका शुरू से आएगा। हाँ, पर ऐसे आप अपना चेंज कर सकते हैं। आपको ये क्लिक करना है, फिर चेंज हो जाएंगे आपके बटन। जैसे ये देखो, मैं ये करके बताता हूँ। जैसे ये है ना, इसको मैं कर देता हूँ कुछ और। सेकंड रिएक्शन बटन चला गया, देखा। अब इसे मैं अगर करूँगा तो ऊपर वाला चल जाएगा, गो बैक वाला नहीं आ गया, सॉरी, मतलब गया था ना वो बीच में। और इसे कुछ भी नाम दे दो, जैसे ट्यूटो। मैं अपलोड कर देना इसको, यस अपलोड, और बैक। तो अब ये बटन काम तो करने लग गए हैं, ठीक है। तो गाइस, मैं एक बार कट लिया था मैंने, कोई काम था। तो देखो, मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे कर सकते हैं। अब ये सारे बटन्स काम करने लग गए हमारे, और ये आराम से कोई भी गेम चला सकते हैं। अगर आप स्टीम से चालू करें तो पहले आपको स्टीम में ऐड करना पड़ेगा गेम। तो लाइब्रेरी खोली हमने, अब रिसेंट है मेरे 2K17 रिसेंट गेम्स में। अब इसे मैनेज शॉर्टकट करना है पहले हमको, ठीक है। अब कंट्रोलर ऑप्शंस में जाना है पहले तुमको। इसके बाद में श्योर करना कि ये वाला बॉक्स चेक दो। उसके बाद में बाकी आपको कुछ करना नहीं है। उसके बाद में कंट्रोलर कॉन्फ़िगरेशन, उसके बाद में ऑनलाइन कॉन्फ़िगरेशन एडिटिंग, फालतू की चीज़ें पढ़ना है तो पढ़ लो। पर हाँ, ऐसा आएगा आपको कुछ, ये कीबोर्ड का एक्शन होगा। पर ये जो है ना, ये ऐसा कुछ दिखेगा। अब इसको करने के लिए आपको एक्स दबाना है पहले तो, है ना। और ये कीबोर्ड के लेआउट होंगे, जैसे एंटर कहीं ना होगा, और ये कंट्रोलर कीबोर्ड बन जाता है। लेकिन आपको पहले एक्स दबाना है इसके लिए, ठीक है। तो एक्स। अब यहाँ पे गेम पैड है, कीबोर्ड नहीं, गेम पैड को आपको चूज़ करना है। कीबोर्ड ऑलरेडी सेलेक्टेड है। अभी गेम पैड को चूज़ कर हमने, तो हो गया, पूरा सेट है। इसे बस सेव करना है, बैक या शॉर्टकट प्ले। अब गेम चालू होगा। गेम हो रहा है चालू। देखना ये काम करेगा। ये दबाया मैंने, If you smell what the rock
is cooking. We have a great match coming up next. It will be Brock Lesnar against Roman Reigns. Oh man, I can't wait to see these two go at it. मैच वापस स्किप कर दो, मेरी मान दो, मैच स्किप करो और क्या बोलते हैं अपना यार, क्या बोलूँगा, कुछ बोलने को रहा नहीं अभी। And we're underway. Looking at these two men, I don't think there's going to be anything traditional about this one-on-one matchup. Well, neither one of these competitors has a lot of love for the other. That's going to become clear right about now. Both these superstars are primed and ready to roll. Regardless, people will look back on this night and tell stories to their grandkids about it. I think I saw two fly out. Okay, guys, I wanted to talk a little bit about Brock Lesnar here. It's still early, but I really like his chances here tonight. He certainly looks more focused than I remember seeing him in recent weeks. Well, the only way to rise to the top of the WWE Universe is to win consistently. And that's what he's looking to do here. This is a wreck. He's moving like an uncaged animal. No lie, he's wild in there. Put out the laundry because the clothesline is here. Oh, man, that almost took their head off. Looks like he's pinpointing the back. The offense of Brock Lesnar is working well right now. And that's why the adage holds true. There's a first time for everything. I think you're right. I believe that's the first time he's ever attempted this. I'm not sure, but with a miss like that, I'm wondering if he has something in his eye. What makes Roman Reigns such a lethal entity is he possesses the power to dominate an opponent of any size, the athleticism to add speed to his attack, and a ferocity that makes him a relentless instrument of destruction. Well, there's no doubt about it, Cole. Roman Reigns' abilities, the strength, the agility, and his unyielding intensity really makes him a devastating weapon. Oh, that's gonna hurt. Come on! Now he just wants that insult to injury. Yeah, this guy's got a mean streak. He looks a bit off his game here. I fully expect him to bounce back, though. This is the type of one-on-one atmosphere where he thrives. And Michael, this might very well be where one of these guys pulls away from the other. It's a good point, John. And I'd say this match is about as even as it could get at this point. Nobody controls the pace of a match quite like this guy. We've seen Roman Reigns devastate an opponent with power moves that would normally be reserved for two men performing a double-team maneuver on a beaten opponent. And we're about to take a little trip. Oh, no. Yes. I'm afraid you're right. Suplex City. That's someplace nobody wants to go. Want to take a trip, John? Hell no. Suplex City. Now that is force. What strength. What a slam. Count the 20. The toll from this match is... We got to cover. अब लेजेंड मोड की क्वालिटी में दिखाता हूँ मैच नहीं इसमें नहीं आती गेम प्ले ऑप्शन हाँ ये देखो लेजेंड मोड पे तो गाइस बस थैंक यू आप सबका इस वीडियो को देखने के लिए अगर देख लो तो मेरे को नहीं लगता कि तुमने देखी होगी
तो ऐसे आप कर सकते हैं इसको। तो बस ये मेरी सेकंड वीडियो थी, तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए वीडियो को। अगर कि आपके किसी दोस्त के पास इस कंट्रोलर है या फिर आपके पास इस कंट्रोलर है तो इस मेथड यूज़ करिए, आपका काम बनेगा। और बस थैंक यू गाइस। अब आगे तो क्या बोलूँ मैं, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, उसको बगल का घंटा ज़रूर दबा देना। तो बस गाइस, थैंक यू एंड बाय बाय।